In order to bounce back to power, Congress Party is not letting any stone unturned. To know what the party, grand old party, is planning this time, today I have with me a veteran Congress leader, Mrs. Sharmistha Mukherjee. Hello. Hello. Ma'am, welcome to my Monday Talk interview series. Thank you. My first question is, what are the chances of Congress Party this time? The chances are very good, you know, because people had given up, given chance to a new party, Mr. Kejriwal, with unprecedented majority, 67 out of 70 seats, the people have given them mandate. But in last 5 years, what we are seeing is nothing but a blame game. And nothing but blame game and excuses. And Mr. Kejriwal is always saying that, you know, we are not being allowed to work. You know, Modi government is not letting us work, this and that, you know, that, and also always finding out excuses, you know, finding out excuses that, that, you know, sometimes they are blaming journalists, sometimes they are blaming LG, sometimes they are blaming opposition, sometimes they are blaming the central government. So this continuous blame game, you know, out of this, the whole of whatever Sheila Dikshit ji, you know, in 15 years, she changed the face of Delhi. Exactly. In terms of made it a completely, you know, world-class city, we have seen that, you know, it has come down completely. The there has been no new development in terms of infrastructure, not even a single flyover has been made, not even a single road has been made. Not only that, forget about building new and creating new infrastructure, the existing infrastructure is also not being maintained. So as a result, people of Delhi are quite fed up with it. And they understand that Congress has got experience, you know, Congress has got track record. So they are going to give full majority to Congress. This is my full firm belief. Ma'am, my second question is, who will be the CM candidate? If you see the history of Congress and the practice and tradition of Congress, that we do not announce usually, we do not announce the CM face. It is always after the elections, then all the elected members of the Legislative Assembly, they sit together and then they decide the leader, then they choose a leader. So our thing is that it's not just a face, you know, we don't want to fight just on a face. We want to fight on our experience, we want to fight on our track record, we want to fight on the development that has been done by the Congress government in Delhi, by the Sheila Dikshit government in Delhi, and also with our vision that, you know, how to take this development further, and we want to fight on that. So, we have to fight on our work, not on our face. Ma'am, recently you must have read that Aam Aadmi Party has took a jibe at BJP that they have no CM candidate. Nahi hai. Congress bhi baad mein decide karegi. To kya aapko ye lagta hai ki having a CM candidate gives a plus point? Dekhiye, ye plus point minus point ki baat nahi hai. Ye Aam Aadmi Party hi nahi, BJP bhi ek Modi ji ke chehra ka saath ladte hain. Main aapse janta se main puchna chahungi ki agar aapka samne ka rasta khuda pada hua hai, koi theek nahi kar rahe hain, aapka nali band hai, आपका पानी नहीं आ रहे हैं, आपके आप मोदी जी के पास जाएंगे या आप अपना मुख्यमंत्री के पास जाएंगे? आपके जो प्रतिनिधि हैं, जिनको आपने चुना है, आप उन्हीं के पास जाएंगे ना? तो खाली चेहरा ये लैंप पोस्ट इलेक्शन नहीं है. इस बार के इलेक्शन कोई लैंप पोस्ट इलेक्शन नहीं है कि किसी पार्टी के नाम से एक लैंप पोस्ट भी खड़ा करवा दो तो जनता उनको वोट देंगे, इस तरह की नहीं है. तो जो कैंडिडेट्स हैं, यू नो, ये भी देखेंगे इस चुनाव में, जनता ये भी देखेगी, देखेंगे कि कौन से कैंडिडेट्स उनके जो चुने पहले का जो जिन लोगों को, जिन प्रतिनिधि को उन लोगों ने चुना है, वो ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं. और उनको भी अच्छी तरह पता है कि हर बात के लिए आप मोदी जी या केजरीवाल जी को चुनाव चेहरा बना के तो आप चुनाव लड़ सकते हो, लेकिन कोई अगर उनके रोजमर्रे की जिंदगी में जो प्रॉब्लम्स हैं उसको सॉल्व करने के लिए मोदी जी भी नहीं आएंगे, उनको सॉल्व करने के लिए केजरीवाल जी ने भी नहीं आएंगे, उनके लोकल लीडर्स लाए आएंगे. सो इसलिए उनके प्रतिनिधि कौन है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है. मैम, रिसेंटली कुछ न्यूज आ रही है कि निर्भयास मदर आशा देवी इज लाइकली टू ज्वाइन कांग्रेस. सो दीज आर जस्ट र्यूमर्स. देखिए, इस बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है, तो इस पर मैं कुछ टिप्पणी नहीं करना चाहूंगी, तो क्योंकि इस विषय में मेरे कोई जानकारी नहीं है. मैम, माय सेकंड, मैम, अनदर क्वेश्चन इज दैट अगर इलेक्शंस होते हैं और हंग पार्लियामेंट होता है इन केस,
तो क्या हंग पार्लियामेंट नहीं, हंग असेंबली, हंग असेंबली सॉरी, इन केस, तो क्या उस केस में कांग्रेस आपके साथ फिर से हाथ मिलाएगी? देखिए, मुझे पूरी तरह से विश्वास है कि कांग्रेस विल फॉर्म अ मेजॉरिटी गवर्नमेंट, सो देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ हंग असेंबली, एज सिंपल एज दैट। ओके मैम, माय लास्ट टू क्वेश्चंस। शीला दीक्षित मैम हैज डन अ लॉट इन दिल्ली, देयर इज नो डाउट अबाउट दैट। 15 इयर्स उनका एक छत्र उन्होंने राज किया, एंड टू अ ग्रेट एक्सटेंट वट एवर दिल्ली इज टूडे इज बिकॉज ऑफ दैट गवर्नमेंट। So, आपको क्या लगता है जो ये कुछ साल रहे हैं आम आदमी पार्टी के, केजरीवाल जी के, इनको आप कैसे नापती हैं, कैसे आंकती हैं? अगर नेगेटिव मार्किंग का कोई प्रक्रिया होती तो मैं इनको नेगेटिव मार्किंग देती, मतलब जीरो भी नहीं, नेगेटिव मार्किंग देती। ये लोग बोलते हैं कि देखिए आप कि एजुकेशन, फॉर एग्जांपल एजुकेशन में इन लोगों ने बहुत कमाल कर दिया, ये इनका क्लेम है। हर रोज आप अब लोग अखबार खोलेंगे तो देखेंगे तीन चार पांच पेजेस की फुल पेज एड्स, और ये बहुत ही यू नो महंगा है, क्योंकि इट्स इज नॉट, तो ये पैसा कहाँ से आ रहा है, चंदा की जेब से। एनीवे ये डिफरेंट इशू है, लेकिन सरकार के खुद के आंकड़े बोलते हैं कि पिछले 5 साल में 1.5 लाख से भी बच्चे सरकारी स्कूल छोड़कर चले गए, प्राइवेट पे चले गए। तो सरकारी स्कूल में अगर इतना अच्छा सब कुछ हो रहे हैं तो बच्चे स्कूल छोड़कर क्यों जा रहे हैं? एनरोलमेंट जो है, एनरोलमेंट में बहुत ही कमी आई है, तो बच्चे एनरोल नहीं हो रहे हैं। ड्रॉप आउट परसेंटेज जो है, हमारा समय पे इट वॉज समथिंग अबाउट 2, वी ब्रॉट इट डाउन टू 2, लेकिन अब फिर से बढ़ के वो 3.6 के करीब पहुंच गए हैं। बच्चे ड्रॉप आउट कर रहे हैं, बच्चे एनरोलमेंट कम हो रहे हैं, बच्चे स्कूल छोड़ के जा रहे हैं, और सबसे बड़ी बात है क्लास 10th की पिछले साल की CBSE की रिजल्ट देख लीजिए। दिल्ली सरकारी स्कूल में पास आउट परसेंटेज है सिर्फ 68%, जो कि हमारे समय में लगातार, एक साल नहीं, लगातार 92, 93, 94% के करीब होता था एवरेज। वो पास आउट 90% प्लस जो हमारा एवरेज हुआ करता था, उससे फॉल होकर 68% पे आ गए हैं, और ये CBSE की ताकि ऑल इंडिया बोर्ड है उसके रिजल्ट हैं। तो बच्चे फेल हो रहे हैं, पास नहीं हो रहे हैं, बच्चे स्कूल छोड़कर जा रहे हैं, तो कौन सी रेवोल्यूशन लेके आया उन्होंने? ये सरकार सिर्फ और सिर्फ एक पब्लिसिटी गिमिक वाली सरकार है, एक जुमले वाली सरकार है, खाली 1000 करोड़ एडवर्टाइजमेंट बजट से ये लोग ये सरकार चला रहे हैं। लेकिन अगर आप असलियत देखिएगा, सिमिलरली पब्लिक ट्रांसपोर्ट देख लीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर की हम बात करते हैं, हम लोगों ने 5500 के करीब DTC बसेस छोड़ के गए हैं, वो कम होकर अभी 3000 के करीब हैं, मतलब 2500 बसेस, एक सरकार ने एक भी नए बस नहीं खरीदे, यू नो। और जो एग्जिस्टिंग हमारी फ्लीट थी वो भी मेंटेनेंस की वजह से 2000 से भी ज्यादा बसेस अभी वो मतलब उसको डिस्कार्ड कर दिया गया। तो आप फ्री राइड दे रहे हैं, लेकिन फ्री राइड का साथ साथ आप ट्रांसपोर्ट भी तो दीजिए ना। ये आप ऐसे हैं कि आप अपने लोगों को खाने पे बुला रहे हैं किसी रेस्टोरेंट में, लेकिन वहां पता चला कि खाना ही नहीं है। तो ये जो है, ये सरकार जो है एक जुमलेबाज सरकार है, मोदी सरकार की तरह एक जुमलेबाज सरकार है केजरीवाल सरकार, सिर्फ और सिर्फ एडवर्टाइजमेंट से ये चलने वाली सरकार है। असलियत जो है, एजुकेशन भी देख लीजिए, हेल्थ भी देख लीजिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट देख लीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए, वुमेन सिक्योरिटी देख लीजिए, हर मामले में, हर विषय में ये सरकार फेल है। मैम, मेरा लास्ट का क्वेश्चन है आपसे, ये जो शाइन बाग में द प्रोटेस्ट विच इज टेकिंग प्लेस अगेंस्ट द NRC, CAA एंड नाउ दैट नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, So, इसको आप कैसे देखती हैं गवर्नमेंट पॉलिसीज को? देखिए, एक तो CAA जो है ये संविधान विरोधी है, दिस इज एंटी कॉन्स्टिट्यूशन, बिकॉज एज पर आर कॉन्स्टिट्यूशन यू नो रिलीजियन कैन नॉट बी ग्राउंड टू फेवर और डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट एनी सिटीजन, सो इट इज कंप्लीटली गोइंग अगेंस्ट द स्पिरिट एंड लेटर्स ऑफ आर कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन फिर भी ये सरकार ने जबरदस्ती बुलडोज करके इसको कानून पास करवाया, लेकिन पूरे देश में जनता इस सड़कों पे उतरे इसकी प्रोटेस्ट करने के लिए, और दैट इज अ पीपल्स मूवमेंट। सरकार इसको बोल रहे हैं कि कांग्रेस गुमराह कर रहे हैं, ऑपोजिशन पार्टीज गुमराह कर रहे हैं, सरकार क्या सोचते हैं, मोदी जी अमित शाह जी क्या सोचते हैं कि हिंदुस्तान की जनता बिल्कुल बुद्धू है, उनकी कोई अकल नहीं है, उनकी कोई समझ नहीं है, वो कानून नहीं पढ़ सकते, वो कानून समझ नहीं सकते, वो कॉन्स्टिट्यूशन नहीं समझ सकते?
तो ये जो सोच है मोदी सरकार की, अमित शाह जी की, ये दिखाते हैं कि वो सोचते हैं कि जनता बहुत आराम से गुमराह कर सक कोई भी आके गुमराह कर सकते हैं. दे आर इंसल्टिंग द इंटेलिजेंस ऑफ द पीपल ऑफ इंडिया. और इसीलिए आज जो प्रोटेस्ट हम देख रहे हैं, ये पॉपुलर मूवमेंट है, ये पीपल्स मूवमेंट है. स्टूडेंट सड़कों पे उतरे हैं, शाहीन बाग में महिलाएं सड़कों पे उतरे हैं, ये सारे नॉन पॉलिटिकल लोग हैं, ये नॉन पॉलिटिकल लोग हैं. और सरकार की जिस तरह से रवैया है, आप देख लीजिए एक डिक्टेटोरियल सरकार किस तरह से काम करते हैं. जामिया में सीएए को लेकर प्रोटेस्ट हुआ, जिस तरह से सरकार पुलिस अपने पुलिस भेज के हॉस्टल में स्टूडेंट्स को पिटवाए. जेएनयू में कंप्लीटली डिफरेंट इशू, फी हाइक को लेकर प्रोटेस्ट चल रहा था, जिस तरह से एबीवीपी के गुंडे जाके उनको पिटे. और इसमें पूरी तरह से ये तो अब सामने आ गया है कि किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन एंड पुलिस एंड एबीपीपी के गुंडे, बाहर से लोग आके जिस तरह से पिटे, मिले हुए हैं. सो इशू कोई ना भी हो, कुछ ना हो, कोई भी हो इशू, मतलब दोनों इशू बिल्कुल फर्क है. जेएनयू का इशू बिल्कुल फर्क है, जामिया का इशू बिल्कुल फर्क है. लेकिन जिस तरह से सरकार, जिस तरह से एक विपक्ष की या जो डिसेंटिंग वॉयस है, आम इंसान की जो डिसेंटिंग वॉयस है, डिसेंट को जिस तरह से रोक रहे हैं, रोकने के प्रयास कर रहे हैं वायलेंस के माध्यम से, स्टेट एजेंसीज के माध्यम से, ये एक तानाशाही सरकार की एक परिचय है. मैंने आपसे कहा था कि मेरे लास्ट के दो क्वेश्चन हैं, बट मैं एक क्वेश्चन और पूछना चाहता हूँ. देयर हैज बीन अ कंस्टेंट स्टेटहुड इशू इन दिल्ली, इट हैज ऑलवेज बीन अ टॉक ऑफ द टाउन. तो इज इट नेसेसरी फॉर दिल्ली टू गेट फुल स्टेटहुड? देखिए, दिल्ली विदाउट विद इन द गिवन कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क, दिल्ली अंडर कांग्रेस गवर्नमेंट हैज वर्कड एंड डिलीवर्ड. Exactly. And that is within that same constitutional framework. You know, and in the Indian federal system, you know, this is always that there could be one party at one at the center, there could be other parties at the in the states. So, but we have got enough provisions and enough mechanisms within our legal framework, within our constitutional framework, to. If there is any differences, the differences has to be sorted out across the table, not by continuous blame game, not by continuous shadow boxing. So this is what the people of Delhi are suffering today. Again, is nothing but excuses. Within that same framework, if Congress could deliver and deliver so magnificently, why can't Aam Aadmi Party deliver? Why do they need, you know, full? Mr. Kejriwal tomorrow will say that, you know, even if, for example, I'm saying hypothetically, Delhi is being made a full state, he will say, I will not be able to work if I'm not made the Prime Minister of India. If he's made the Prime Minister of India, then he will say, perhaps Pakistan is not allowing me to work. So this is a mentality that you are always looking for excuses. So we say that we don't want any excuse, we will deliver. We have delivered under the same constitutional and legal framework, and we are going to do it again. Ma'am, despite having such a busy schedule, you took out time for me. Thank you for that. Thank you so much.